हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल लर्न एंड ग्रो। क्या आपके बच्चे को भी सी के फॉनिक साउंड को लेकर डाउट्स हैं? अगर है तो आप इसे सही जगह पे हैं। आज आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। इस वीडियो के एंड तक बने रहिए। मैं इसमें कुछ बताऊंगी टिप्स एंड ट्रिक्स, जिससे कि आप अपने बच्चों को फॉनिक साउंड के जो इतने सारे साउंड है सी के, आप उनको इजीली सिखा सकते हैं। लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सी की फॉनिक बेसिक फॉनिक साउंड इज कॉल्ड दैट वी हैव ऑलरेडी रेड। ये का जो है बेसिक फॉनिक साउंड है सी की, जो कि हम बिल्कुल स्टार्टिंग में सिखाते हैं, बिगिनिंग में सिखाते हैं। और दिस इज कब यूज होता है? जब व्हेन सी इज फॉलोड बाय ई आई वाई, देन इट विल बी प्रोनाउंस्ड एज व्हेन सी इज फॉलोड बाय टू और मोर वॉवल्स, तब हम सी को क्या प्रोनाउंस करेंगे? Let me give you some example of like pencil, city, cyclone, cell. In this, you will notice when C is followed by I, Y and E, it is pronounced as S, like pencil. In this, C is followed by I. In this also, C is followed by I, so we are pronouncing it as S. Cyclone, C is followed by Y, so S. When C is followed by E, S. When C is followed by E, S. Like this, when C will be followed by E, I and Y, it will be pronounced as S. When C will be followed by two or more vowels. Let me tell you, when in the beginning we have to teach only these two phonic sound of C to the child lower level पे. अगर किसी के बच्चे हाई लेवल पे हैं, वो ये वीडियो देख रहे हैं, तो वो ये वाला phonic sound भी सिखा सकते हैं। लेकिन लो लेवल पे हमें सिर्फ ये दो phonic sound ही सिखाना है। That will be enough for them. और ये phonic sound तो हमें पता है, when C is followed by any consonant and any vowel apart from E, I and Y, it will be pronounced as K. Like call, cat, clip, cry, corn. In this, C is followed by vowels or consonant E and E, I और Y को छोड़ के C जिसके भी पहले आएगा, हम उसको ख प्रोनाउंस करेंगे। One more thing. When C is followed by nothing, then it will pronounce as ख. जब क के C के पीछे कुछ नहीं आएगा, कोई अल्फाबेट नहीं होगा, तब भी हम उसको ख प्रोनाउंस करेंगे। Let me give you some example. Music. In this, C is not followed by any alphabet, so it will be pronounced as kh. Basic, academic. In this, C is not followed by any alphabet, so it will be pronounced as kh. सीधी सिंपल सी एक बात है, जब भी C के पीछे E, I और Y हो, तभी हमें इसकी phonic sound चेंज करनी है टू S. अब अदर देन दिस, इसकी phonic sound अपनी बेसिक phonic sound ही रहेगी, दैट इज ख. ओके, एंड दिस phonic sound ये कब आएगी? जब when C के पीछे दो या दो से ज्यादा वॉवल होंगे. लेट मी गिव यू सम एग्जांपल. दैट इज स्पेशल. Special is a very common word. So in this C is coming, but two vowels are there. C के पीछे, तो we will pronounce as sh. Like precious. In this also three vowels are coming, तो हम इसको sh pronounce करेंगे. exceptions are always there. So यहाँ पे भी exceptions हैं. Exception क्या है? एक word है conceal. इस पे भी C के पीछे टू वॉवल्स आ रहे हैं, बट वी विल नॉट प्रोनाउंस एज कंसील. नो, इट इज कंसील. ये लर्न करना पड़ेगा बच्चों को. दिस इज एक्सेप्शन. ओके, लेट मी गिव यू वन
example in which all the phonic sound of C are coming. That example is Pacific Ocean. Pacific Ocean. In this, all the phonic sound of C is coming, if you will notice. In this, C is followed by I, so it will pronounced as S, Pacific. In this, C is followed by nothing, so basic phonic sound. In this, C is followed by two vowels, so sh, C are coming. Okay? This is the perfect example in which all the phonic sound of C are coming. Clear? Now come to the tips and tricks कि हम ये बच्चों को कैसे सिखा सकते हैं. इसमें हम कौन सा मेथड यूज़ करेंगे. हमें इसमें फ्लैश कार्ड मेथड यूज़ कर सकते हैं. हमें सी के फोनिक साउंड के फ्लैश कुछ वर्ड लेंगे, जैसे कि ये वर्ड्स मैंने लिखे हैं, आप इसी के फ्लैश कार्ड बना सकते हैं और आप बच्चों को सिखा सकते हैं. बट द की टू टीच द चाइल्ड इज गो स्लो एंड प्रैक्टिस रेगुलरली. दीज आर द टू कीज. तो गो स्लो है. पहले हम कौन सा फ्लैश कार्ड इंट्रोड्यूस करेंगे. बेसिक फोनिक साउंड वाला जो उन्होंने पहले पढ़ चुके हैं. टू बिल्ड देयर इंटरेस्ट. उनको इंटरेस्ट आ जाएगा, देन यू कैन इंट्रोड्यूस दिस कॉन्सेप्ट ऑफ. तो फिर आप इससे रिलेटेड फ्लैश कार्ड उनको दिखाएंगे और उसके बाद ये वाला फ्लैश कार्ड मेथड इज अ वेरी बेस्ट मेथड टू टीच द फोनिक साउंड ऑफ सी. तो दैट्स इट फॉर टुडेज वीडियो. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोस. बाय.